अगर आप भी अपने सीलिंग फैन को 100 वाट से 30 वाट पे शिफ्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए हमारे पास ये किट मौजूद है। इसमें आपको एक मैग्नेट मिल जाता है, एक स्टेटर मिल जाता है, उसके अलावा यूवी कोटेड आपको किट मिलती है जिसकी हम आपको 6 माह की वारंटी दे रहे हैं। और उसके साथ एक RF रिमोट है, इसको आप टोटली रिमोट से कंट्रोल भी कर सकते हैं। और साथ इसके एक प्लास्टिक बॉक्स मिलता है जिसमें एक किट फिक्स आती है। अगर आप इसको ऑर्डर करना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट पे ऑर्डर कर सकते हैं और व्हाट्सएप पे भी आप रब्ता कर सकते हैं। अगर आप इसको फिजिकली आके लेना चाहते हैं तो रोहर रायवन रोड चिनार बाग में हमारा ऑफिस है, आप आके ले सकते हैं। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।